कल से शुरू करूंगा। तुमने कई बार सोचा होगा, सुबह 5 बजे उठूंगा, रनिंग करूंगा, पढ़ाई करूंगा, वर्कआउट करूंगा। लेकिन असल में जब सुबह के 5 बजते हैं, तुम्हारा अलार्म बजता है, तुम उसे बंद करते हो और सो जाते हो। फिर जब तुम सुबह लेट उठते हो तो सोचते हो कि यार मैं नहीं उठ पाया। फिर तुम्हें एहसास होता है कि तुम्हारा सारा दिन बर्बाद हो चुका है और फिर तुम वापस कहते हो कि कल से शुरू करूंगा। याद रखना, कल कभी नहीं आता। जो करना है आज ही करना है।